कबाबजीज नेवर फेल्स टू डिसअपॉइंट मी। मैंने एंड मेरी दोस्ती यूनिवर्सिटी में डिसाइड किया कि अब बस बहुत हो गया, हमें कहीं बाहर घूमने जाना चाहिए एंड इसीलिए हम उड़ते उड़ते अपनी नानी के घर लकी वन मॉल पहुंच गए। बट वहां पर भी कपल्स को देख के हमारा सारा मूड खराब हो गया था, तो हमने सोचा चलो हम खाने पे फोकस रखते हैं अपना। मेरी दोस्त को कबाबजीज की फ्राइड चिकन खानी थी एंड वो मुझे भी फोर्स करी थी कि मैं लूं, बट आई वाज लाइक गर्ल हेल ना, मैं अपने पैसे इस पे बर्बाद नहीं करी बिकॉज मेरा एक्सपीरियंस हमेशा खराब रहा है। आई डोंट नो लोगों को ये इतना कैसे पसंद आता है बिकॉज इनकी चिकन हमेशा इतनी चिकनी होती है, इतना अजीब सा टेस्ट आ रहा होता है उसका। एंड इस बार भी बिल्कुल ऐसा ही है। आई वाज लाइक थैंक गॉड मैंने अपने पैसे इस पे नहीं लगाए। मेरा पिज्जा फ्राइज खाने का दिल चाह रहा था, तो आई वाज लाइक चलो मैं बर्गर और क्लॉक के पिज्जा फ्राइज ट्राई करती हूँ बिकॉज मैंने पहले कभी नहीं खाए थे। उनसे आधे घंटे डिस्कस करने के बाद मुझे कौन से फ्लेवर की पिज्जा फ्राइज देने चाहिए, मुझे एक डील दिखे एंड आई वाज लाइक आई एम टेकिंग दिस। डील में 2 बर्गर, 2 ड्रिंक्स एंड फ्राइज थे। फ्राइज वर रियली गुड, वो क्रिस्पी एंड सॉल्टी थे, बट हमने मायो गार्लिक सॉस डलवाई थी एंड वो बस सही थी। एंड बर्गर्स वर ओकेश, मतलब मुझे इतने कोई खास नहीं लगे। एंड में हमें आइसक्रीम भी खानी थी बट उसका बिल्कुल भी टाइम नहीं बचा। सो या दैट्स इट फॉर टुडेज वीडियो। थैंक यू so much for watching and I will meet you guys in the next vlog. Allah Hafiz.